हाँ दोस्तों, देखो ये हमारा बहुत पुराना इंजन है। इसे स्टार्ट करने को जुगाड़ नहीं है, इसलिए हम इसमें सेल्फ खींचते हैं और स्टार्ट करते हैं। देखते हैं स्टार्ट होता है या नहीं होता, दिखाते हैं। देखो सेल्फ ने फिट कर दिया, यहाँ पे फिट हो गया सेल्फ। और ये बोल्ट है, इसके बोल्ट लगा, दो बोल्ट लगवाओ। इधर से पहले एक तरफ सेट करो। देखो हमने इसमें बोल्ट लगा दिए हैं। रोप भी करता है ये वाला। देखो देखो कैसे आ रही है, दो पहले देखो इसके साथ बिल्कुल सेम आ रही है। दोस्तों ये हमारे पास एक छोटी बैटरी है जो उससे सेल्फ नहीं उठ रहा, इसलिए हम दो बैटरियों से 12 वोल्ट बना के इन्हें चालू करते हैं।